अपनी ट्रेन डिले होने से परेशान होकर इस आदमी ने एक ऐसा ऐप बनाया है जो कि पूरे इंडिया फ्री में यूज करते हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग, ये ऐप किसी गवर्नमेंट के द्वारा नहीं बल्कि एक आदमी ने अपने हाथों से खुद बनाया है। तो बात है 2015 की, जब अहमद निजाम घंटों तक अपने ट्रेन का वेट करके परेशान हो रहे थे। तभी उनके माइंड में एक सिंपल सा आइडिया आया, जब ओला का लैब लोकेशन सिंपल सा ऐप के थ्रू देखा जा सकता है तो ट्रेन का क्यों नहीं। और इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अहमद निजाम ने अपने सिमोइक लैब के टीम के साथ लगभग 20 से ज्यादा आइडियाज और प्रोटोटाइप्स पर काम किया। और फिर फाइनली 2016 में एक आइडिया पे सक्सेस मिली और वहीं से वेयर इज माय ट्रेन का एप्लीकेशन बना। और इस ऐप ने इतना जल्दी इतना ग्रोथ हो गया कि 2018 में गूगल ने इसे 280 करोड़ में खरीद लिया।